हेलो जी, राधे राधे। ये है कच्चा अमरूद जो खांसी में काम आता है। खाली खांसी में, धोती खांसी बोलते हैं जिसमें। और इसका प्रयोग कैसे करते हैं अभी मैं आपको बताता हूँ। अभी इसको लेके जा रहा हूँ मैं चूल्हे में राख के अंदर दबाने के लिए। तो ये है चूल्हा और मैं इसको अभी इसमें राख के अंदर दबा दूंगा। ये अमरूद को मैंने इसमें ये अमरूद पकने के बाद मैंने इसको बाहर निकाल लिया अभी, और इसको कैसे खाते हैं वो भी बताता हूँ आपको मैं। अभी मैं इसको काटने जाऊँगा थोड़ी देर में। ये काटने के बाद काला नमक है जो इस पर लगा के इसको खाना है। इसका प्रयोग सोने के कुछ टाइम पहले करें, जिससे काली खांसी धोती खांसी दूर होती है। इसका उपयोग कम से कम रोज़ 3 दिन तक ज़रूर करें।